जंगल में रहता था एक शेर भूभर। वो बड़ा बहादुर था, सब उससे डरते थे। पर एक बात अजीब थी, उसे हिचकी से बहुत डर लगता था। एक दिन अचानक हिच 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 शेर की दहाड़ जैसी हिचकी गूंजी। पेड़ हिले, पत्ते उड़ गए, पूरा जंगल कांप उठा। सारे जानवर घबरा गए। भूकंप भूकंप, सब इधर उधर भागने लगे। फिर किसी ने देखा, ये भूकंप नहीं बल्कि भूभर शेर की हिचकी थी। सब जानवर हंसने लगे। भूभर ने गर्व से छाती फुलाई और बोला, अरे भाई, मेरी हिचकी में भी दहाड़ होती है। और सब फिर से हंसते हंसते लोटपोट हो गए।